हेलो दोस्तों, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर आप भी नो कॉपीराइट म्यूजिक एंड साउंड इफेक्ट अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें, क्योंकि दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको एक ऐसा सिंपल प्रोसेस बताऊंगा जिससे आप नो कॉपीराइट म्यूजिक एंड साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं और आपको भविष्य में कभी भी कॉपीराइट क्लेम की दिक्कत नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए हम सबसे पहले अपना जो गूगल क्रोम है, गूगल क्रोम को ओपन कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ से मैं अपना गूगल ओपन कर लेता हूँ और इसके लिए दोस्तों हमको जो हमारा यूट्यूब स्टूडियो है सिंपली उसको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं studio.youtube.com, इस टाइप से हमको सर्च कर लेना है और इसको यहाँ से हमको लॉगिन कर लेना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, हमारा यहाँ पे ओपन हो रहा है। तो इस प्रकार से यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों, अब हमारा जो चैनल का डैशबोर्ड है वो इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ऑडियो लाइब्रेरी का ये वाला, यहाँ पे सिंपली आपको क्लिक करना है। अब यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों, आपको यहाँ पे म्यूजिक, साउंड इफेक्ट इस प्रकार से बहुत सारे यहाँ पे मिल जाते हैं। देख सकते हैं आप, यहाँ से कोई सा भी म्यूजिक आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे आप और भी यहाँ पे बहुत सारे म्यूजिक हैं। यहाँ से देख सकते हैं बहुत सारे म्यूजिक आपको मिल जाएंगे। जैसे आप इसको अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाता है, सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप म्यूजिक को डाउनलोड कर सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही ईजी प्रोसेस है ये। और इसके बाद दोस्तों, अगर आप जैसे साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं साउंड इफेक्ट का ऑप्शन मिल जाता है। आप यहाँ से अपनी कैटेगरी के हिसाब से, आपका जिस भी कैटेगरी का चैनल है आप उस कैटेगरी को यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए और उस हिसाब से आप यहाँ पे साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये बहुत सिंपल सा प्रोसेस था दोस्तों, आप भी इस तरह से म्यूजिक एंड साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें एक खास बात यह है कि आपको भविष्य में कभी भी कॉपीराइट क्लेम की दिक्कत नहीं होने वाला है। तो आई होप दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर दें, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों के लिए इस तरह से कंटेंट बनाता रहता हूँ। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।